नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सर्दियों के मौसम में स्ट्रीट डॉग की देखभाल कैसे करें। सबसे पहले स्ट्रीट डॉग्स की देखभाल करने के लिए हमें उनके लिए गर्म स्थान तैयार करना चाहिए। गर्म स्थान तैयार करने के लिए आप पुराने कर्टन्स का प्रयोग कर सकते हैं और उनके लिए एक घर बना सकते हैं जिससे कि ठंडी हवा अंदर न जा सके और वो आराम से बैठ सके। या फिर आपके आसपास कोई डॉग है जो आपके घर के आसपास आ रहा है तो उनके लिए आप पुराने कपड़े रख सकते हो जिससे कि वो आराम से बैठ सके। और सर्दियों के मौसम में उनको पर्याप्त भोजन और पानी देवें और हो सके तो उनके स्वास्थ्य की जांच कराएं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमें उनको प्यार देना चाहिए ताकि वो खुश रह सके। और इन सब तरीकों की वजह से हम बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं।